हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं रोवर कार गेम। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन चलो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। किसी भी वीडियो में लोग तरफ देते खेलते समझते रहते हैं। आप लोग सबसे पहले रोवर कार को देख लीजिए, जो कि बहुत ही पावरफुल और स्पीड में चलने वाली कार है, जो कि हम लोग पैसे जमा कर खरीद सकते हैं, जो कि बहुत ही पावरफुल और स्पीड में चलेगी। तो प्लीज़ बेटा सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। किसी भी वीडियो में आप लोग देखते रहो खेलते समझते रहते हैं। चलिए हम लोग आगे के बढ़ते देते हैं, किस तरह खेल पाते हैं। आप लोग किसी भी तरह लेवल कंप्लीट करना, किस तरह खेल कर जो तरीके से बहुत ही बेहतरीन और शानदार गेम न्यू गेम आप देख समझ सकते हैं। किस रखे रहे इसी तरह आप लोग किसी तरह लेवल कंप्लीट करना, इस तरह खेल के आराम से खेलना रहता है। हवा में पावरफुल और स्पीड में चलने वाली कार है, आप लोग देख समझ सकते हैं। तो हम लोग किस तरह खेल रहे हैं आप लोग देख समझ सकते हैं। एरो को आगे जाने वाली लाल कार आप लोग देखें। सबसे पहले लाल कार को पकड़ के ठोकना है हम लोगों को किसी तरह, आप लोग देख समझ सकते हैं। उस तरफ जा रहा है, एरो को देखते हुए चलना है, किसी भी तरह लेवल कंप्लीट करना है इस तरह खेल के। आप लोग देख कर समझ सकते हैं किस तरह गेम खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना है, किसी तरह लेवल कंप्लीट करना है आराम से हवा में। किसी तरह लेवल कंप्लीट करना तो प्लीज सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना, लाइक से दोनों करो। किसी भी वीडियो में आप लोग देखते रहो किसी तरह लेवल कंप्लीट करना है खेल के बढ़ाना नहीं है। किसी तरह लेवल कंप्लीट करना है तो इधर किसके बहुत ही बेहतरीन शानदार करना है न्यू गेम है, बहुत ही बेहतरीन शानदार गेम है। तो प्लीज सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना, लाइक से दोनों करो। वीडियो में आप लोग देखते रहो किसी तरह लेवल कंप्लीट करना है तरह खेल के किसके बहुत ही बेहतरीन शानदार न्यू गेम को देख सकते हैं। तो आराम से बैलेंस चलना है गाड़ी की तरफ 5 प्लस छोड़ने के लिए। एरो को देखते हुए चलना है, देख सकते हैं एरो किस तरह बता रहा है। एरो को देखते हुए चलना है हम लोग को। एरो आप देख सकते हैं किस तरह का हमारा एरो बता रहा है, आप देख समझ सकते हैं। प्लीज अच्छे सब्सक्राइब करो, लाइक शेयर दोनों करो, बेल आइकन दबाना बोलो। किससे भी वीडियो में लोग देखते रहो लाल गाड़ी इधर से आ रही है, आप देख समझ सकते हैं। यहीं पर फेंकना है किसी तरह लेवल कंप्लीट करना है करके। हमारा पहला लेवल कंप्लीट होगा। आगे पूरी वीडियो देखो बहुत सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना, लाइक शेयर दोनों करो। किसी वीडियो में आप लोग देखते रहो